चैनल। आज हम कुछ नया रेसिपी बनाएंगे जिसका नाम है चिकन लारा। तो आइए हम बनाते हैं। तो इसके लिए हमको क्या क्या मटेरियल लगेगा मैं आपको बता देती हूँ। ये मैंने 250 ग्राम चिकन ले लिया यानी पाव किलो। और ये मैंने कुछ वेजिटेबल्स ले ली है। ये मैंने पत्ता गोभी ले लिए और ये मैंने कुछ सागा ले लिया हाफ चूड़ी। और ये एक मीडियम प्याज मैंने इसे मीडियम चॉप कर लिया है। और एक मीडियम शिमला मिर्च को मैंने ऐसा मीडियम चॉप कर लिया। यहाँ मैंने 2 टेबल टीस्पून कॉर्नफ्लोर पाउडर लिया है। ये मैंने येलो फूड कलर यूज़ किया है। और मैंने यहाँ पे 3 टेबल स्पून दही यूज़ किया है। ये हम थोड़ा ज़ीरा पाउडर इस्तेमाल करेंगे। और ये मैंने हरी मिर्ची की चटनी तैयार की है। और ये फ्राई करने के ऑयल लिया है। और ये अदरक लहसुन का पेस्ट 3 टेबल टीस्पून है। ये थोड़ी सी कसूरी मिर्च लेंगे और हल्दी पाउडर इसमें लगेगा और प्लस नमक और धनिया पाउडर। तो आइए इसके आगे का प्रोसेस करते हैं। चिकन को अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे, धो लेंगे। इसमें हम पहले डालेंगे ये दही जो हमने ली है, ये पूरी हम इसमें ऐड कर देंगे। फिर ये अदरक लहसुन का पेस्ट 1 टेबल टीस्पून इसमें ऐड करेंगे। फिर इसमें हम थोड़ा ये फूड कलर ऐड करेंगे और इसमें हम नमक यूज़ करेंगे। फिर इसमें हम 1 टेबल टीस्पून ये हरी मिर्ची का पेस्ट डाल देंगे। फिर इसमें हम ये जो कॉर्नफ्लोर लिया है ये ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके 15 से 20 मिनट के लिए रख देंगे। ये बहुत ही इजी और टेस्टी रेसिपी है जो मैं आपको बता रही हूँ। ये रेस्टोरेंट स्टाइल रेसिपी है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मिक्स हो गया है। अब इसमें हम जरा सा ये जो जीरा पाउडर दिया है हमने, इसमें हम जरा सा जीरा पाउडर ऐड करेंगे। हल्दी पाउडर इसमें डालेंगे बस। और फिर इसको अच्छे से मिक्स करके 15 से 20 मिनट के लिए ऐसी मसाले में रख देंगे। तो इसके बाद हम इसको डीप फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये हमने जो मिक्स करके रखा था चिकन में, ये रेडी हो गया है। अब हम इसको पैन में डीप फ्राई कर लेंगे। ये मैंने पैन में तेल गरम कर लिया है। अब हम इसको इसमें डीप फ्राई करेंगे जो चिकन हमने तैयार करके रखा है। देखिए ये हमारा चिकन अच्छी तरीके से एकदम डीप फ्राई हो गया है। ये ऐसा ब्राउन करना है हमको। अब ये तैयार है। अब हम इसको निकाल देंगे। इसको ऐसे ही ब्राउन करना है ताकि चिकन ना अंदर से कच्चा ना रहे। ये सब हमको ब्राउन करना है। देखिए हमने ऐसा ये चिकन को डीप फ्राई कर लिया है। अब इसके बाद हम शिमला को वही ऑयल में फ्राई कर लेंगे, शिमला मिर्च को। इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। याद रखिए कि इसको एकदम ब्राउन नहीं होना है, इसे हमको फ्राई करना है। अब इसको निकाल लेना। देखिए हमने ये शिमला मिर्च को तल लिया है। अब इसको हम निकाल लेंगे।
बन गया। इसमें हम कसूरी मेथी डाल देंगे। स्लो फ्लेम रखेंगे हम गैस का। कसूरी मेथी डालने के बाद हम इसमें जो प्याज कटिंग करके रखी है ये हम इसमें डाल देंगे और इसको इसमें भून लेंगे। याद रखें हमको प्याज को भी ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा ब्राउन करना है। जब ये अच्छे से ब्राउन हो जाएंगे, जो बाकी वेजिटेबल्स बची है वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। जब तक ये ब्राउन नहीं होती ऐसे हमको ये पैन में प्याज को चलाते रहना है। हमने अब जो ये वेजिटेबल कटिंग करके रखी सब इसमें डाल देंगे। आज को इसको अच्छे से भून देंगे। अभी वेजिटेबल भून गई है। अब इसमें हम लहसुन मिर्ची का पेस्ट ऐड करेंगे। और इसमें हमने जो ये हरी मिर्ची का पेस्ट बनाया है ये ऐड कर देंगे। जितना हमको तेज चाहिए उतना ही हम ऐड करेंगे। मैंने 3 चम्मच लिया है। आपको कम चाहिए तो आप इसमें कम मिर्ची ऐड कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से भूनने के बाद जो बाकी का मटेरियल है हमारा मसाला वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। इसको थोड़ा भून लेंगे। अब हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे जरा सी, और जो हमने धनिया पाउडर लिया है वो 1/2 टेबल स्पून डाल देंगे। और इसमें थोड़ा सॉल्ट डाल देंगे, नमक। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये मसाला हमारा एकदम अच्छे से रेडी हो गया। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत ही टेस्टी बनी है रेसिपी। अब इसमें हम जरा सा कलर भी ऐड कर देंगे, फूड कलर। और इसको थोड़ा हल्का करके भून लेंगे। भून जाने के बाद फिर हम इसमें जो चिकन हमने तल के रखा है वो उसमें ऐड कर देंगे। चिकन हम इसमें ऐड कर देंगे। चिकन हम ये मसाले ग्रेवी में ऐड कर दिया है। इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। और इसको इसमें अच्छे से थोड़ा भूनते रहेंगे 4-5 मिनट तक, कि इसमें मसाला चिकन में अच्छे से मिक्स हो जाए। इसको स्लो फ्लेम पे ऐसे ही भूनते रहेंगे। इसको 5 मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे। ये मसाला हमारा अच्छी से पक गया है। अभी हमने जो शिमला मिर्च तल के रखा था वो उसमें हम ऐड कर दें और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये मिक्स होने के बाद हम इसमें थोड़ा सा जीरा पाउडर ऐड कर देंगे। उसको भी मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए तैयार है हमारा स्पाइसी और ब्रिटिश चिकन लारा, जो बहुत ही टेस्टी और लजीज है। खाइए और एंजॉय कीजिए। लीजिए तैयार है हमारा चिकन लारा रेसिपी, जो बहुत ही टेस्टी और लजीज है। खाइए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए लजीज जैसे चैनल को। थैंक यू।